जय हिंद दोस्तों। तो कैसे हैं आप? आशा करता हूं अच्छे होंगे। आज हम बात करेंगे क्रूप कफ के बारे में। क्रूप कफ क्या होता है, क्या इसके लक्षण होते हैं और क्या इसका होम्योपैथिक ट्रीटमेंट है। इन सब को डिस्कस करने से पहले हम बात करते हैं कि कफ क्या होता है। कफ एक प्रकार का रिफ्लेक्स एक्शन है हमारी बॉडी का। रिफ्लेक्स एक्शन आप ऐसे समझ सकते हैं जैसे हमारे हाथ में किसी ने कांटा चुभोया तो हमारा हाथ अपने आप एकदम से पीछे हट जाता है, इसको बोलते हैं रिफ्लेक्स एक्शन। इसी प्रकार जब भी हमारे फेफड़ों में कोई भी इरिटेशन होगा या फिर कोई ब्लॉकेज होगा या फिर कोई बाहरी पार्टिकल जाएगा तो उसकी वजह से हमारे फेफड़े एक रिफ्लेक्स एक्शन प्रोड्यूस करते हैं जिसको हम कफ बोलते हैं। तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि कफ कोई बीमारी नहीं है, कफ सिर्फ हमारे फेफड़ों को साफ करने के लिए होता है। फेफड़ों की ज्यादातर बीमारियों में हमें कफ मिलेगा ही मिलेगा, जैसे ब्रोंकाइटिस, एस्थमा, टीबी, क्रूप। चलिए अब डिस्कस करते हैं क्रूप के बारे में। क्रूप एक वायरल इन्फेक्शन है जो हमारे फेफड़ों को और हमारे गले को प्रभावित करता है। फेफड़ों के ऊपरी हिस्से को प्रभावित करता है और गले में सूजन पैदा कर देता है। इसके अलावा यह देखा गया है कि यह ज्यादातर 3 महीने के बच्चे से लेकर 5 साल तक के बच्चों को अफेक्ट करता है। चलिए अब हम बात करते हैं इसके लक्षणों के बारे में। लक्षणों में कफ मिलेगा, लेकिन कफ इसमें बार्किंग कफ मिलता है। ये मैं अभी आपको आगे इसकी आवाज सुनाऊंगा किस तरीके का कफ होता है या खांसी होती है। इसके अलावा गले में सूजन मिलती है, आवाज में भारीपन मिलता है, सांस लेने में दिक्कत होती है और सांस लेते समय पर एक खास प्रकार की आवाज आती है जिसको हम बोलते हैं स्ट्राइडर। ठीक, इसकी आवाज भी मैं अभी आपको सुनाऊंगा। ठीक, चलिए तो पहले आवाज सुनते हैं। चलिए अब बात करते हैं इसके होम्योपैथिक ट्रीटमेंट के बारे में। जैसा कि मैं क्रूप कफ के बारे में बता चुका हूं, अगर ये सारे लक्षण आपके बच्चे में मिल रहे हैं तो उसके लिए मैं 3 दवाओं का इस्तेमाल करने के लिए सलाह दूंगा, जिसमें सबसे पहली दवा है एकोनाइट 200, दूसरी दवा है हेपरसल्फ 200 और तीसरी दवा है स्पॉन्जिएट 200। इन तीनों दवाओं को सुबह शाम इस्तेमाल कीजिए, एक साथ ना दें। कम से कम आधा घंटे का एक दवाई में गैप करें और इनको 5 से 7 दिन तक बच्चों को दें। अगर इससे आराम मिल रहा है तो बहुत अच्छी बात है, और अगर आराम नहीं मिल रहा है तो आप अपने नजदीकी किसी डॉक्टर से संपर्क करें। अगर आपको हमारी वीडियो में कुछ अच्छा लगा हो या कोई शिकायत करनी हो तो कमेंट कर सकते हैं, वरना मिलते हैं अगली ही वीडियो में। धन्यवाद।